अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करना जी सारे तकने सुनने ले अजीज़ मोहतरम जी सारे ठीक हो। सो मैं जी फिर इंदी चौक बाहर नगात है ओपन करना अस मैं सोचा चलो उसों वास्ते दोस्तों का नाल जी बनाई कि ना थोड़ी जी वीडियो वगैरह आई जो बाकी भी करने चलो गल्लां बातां नाले न की ओपन करने हैं। इसने बिच एक फीमेल दा मेल है जनाब। इस फीमेल की पता कड़ी होने बाहर। इधर बाकी परिंदे भी हैं कोई लगना ओपन हो ही गए ना। इधर भी चैन इत्थों ही ओपन करने हैं जनाब। माशाल्लाह जी माशाल्लाह देख रहे हैं ये परिंदे देखो जी माशाल्लाह इतना स्टॉक है इसलिए फिलहाल। परिंदों के साथ बंदा जितना भी अटैच हो उतना ये बंदे से प्यार करता है। जितना जानवरों से बंदा प्यार करेगा ये